लोग खर्राटे क्यों लेते हैं? क्या आपको पता है? लोग विभिन्न कारणों से खर्राटे लेते हैं, जिसमें शामिल है बढ़ता वजन, नाक में रुकावट, धूम्रपान, शराब का सेवन, पीठ पर सोना और स्लीप एपनिया जैसी कुछ मेडिकल कंडीशंस का होना। क्या खर्राटे सोने की समस्या का लक्षण है? खर्राटे सोने की समस्या का लक्षण हो सकता है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि सभी लोग जो खर्राटे लेते हैं उन्हें स्लीप एपनिया हो। स्लीप एपनिया एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है जिसमें सांस लेने में रुकावट आती है सोते समय। अगर इसे ना ठीक किया जाए तो ये गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बन सकता है। खर्राटों को कैसे ठीक किया जा सकता है? खर्राटों को लाइफस्टाइल चेंजेस से ठीक किया जा सकता है, जैसे वजन कम करना, रात को शराब का सेवन नहीं करना और अपने साइड पर सोने से। मेडिकल ट्रीटमेंट्स भी मौजूद हैं, जैसे कॉन्टिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर थेरेपी और ओरल डिवाइसेस जो सोने के दौरान एयरवे को खुला रखने में मदद करते हैं। क्या खर्राटे आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हैं? खर्राटे अपने आप में हानिकारक नहीं होते, लेकिन ये स्लीप एपनिया का लक्षण हो सकता है, जो बिना इलाज के स्वास्थ्य समस्याएं जैसे हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारी और स्ट्रोक का कारण बन सकता है। इसके अलावा खर्राटे आपकी और आपके पार्टनर की नींद को भी डिस्टर्ब कर सकते हैं, जिसकी वजह से दिन में थकान और अन्य समस्याएं हो सकती हैं। क्या बच्चे भी खर्राटे लेते हैं? हाँ, बच्चे भी खर्राटे लेते हैं और ये बड़े लोगों की तरह ही वजन बढ़ने या नाक में रुकावट होने के कारण हो सकता है। लेकिन बच्चों में खर्राटे अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का भी लक्षण हो सकता है, जैसे बढ़े हुए टॉन्सिल्स या स्लीप एपनिया। अगर आप अपने बच्चे के खर्राटे से चिंतित हैं, तो अपने बच्चे के डॉक्टर से बात करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।